गाइस, हाथी के बारे में आप सबको ये तो ज़रूर मालूम होगा कि वह सबसे विशाल जानवर है। मालूम है ना, सबको मालूम रहता है। लेकिन क्या आपको पता है कि हाथी को अपनी आँखों से हर वस्तु उसके वास्तविक आकार से 2 गुनी बड़ी नज़र आती है? क्या अभी तक आपको ये फैक्ट पता था? कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।